यह लड़का इतना गरीब है कि स्कूल जाने के लिए एक असली नाव भी नहीं खरीद सकता। उसे रोज इस नदी को पार करना पड़ता था। इसलिए उसने दुनिया की सबसे सस्ती मोटर बोट बनाने का फैसला किया। उसने फेंका हुआ लकड़ी का फ्रेम लिया और पानी के कंटेनरों को जोड़कर अपनी खुद की नाव बना ली। मोटर के लिए उसने एक स्केट बोर्ड को रस्सियों से बांध दिया। उसका दोस्त स्केट बोर्ड को घुमाता रहा और जैसे ही उसने छोड़ा, कुछ ऐसा हुआ जो आपको शॉक कर देगा। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो नाव आगे बढ़ने लगी और वो सच में समय पर